फ्रेंड्स, स्वाद घर का चैनल में आप सबका स्वागत है। सर्दी का मौसम आते ही सर्दी खांसी जुकाम की प्रॉब्लम बच्चों बड़ों और बुजुर्ग सबको होने लगती है। ऐसे में हमें दवाइयाँ लेनी पड़ती हैं, लेकिन दवाइयों को साइड इफ़ेक्ट भी होते हैं। इन प्रॉब्लम्स को दूर करने के लिए आज हम आपके लिए इस वीडियो को लेकर आए हैं, जिससे गले में खराश, सीने में जमा कफ, सर्दी खांसी जुकाम, नाक से पानी बहना आदि में बहुत आराम मिलने वाला है। यदि आप इस काढ़े को रोज़ाना नहीं बना सकते हैं तो एक बार बनाकर 2-3 दिन तक यूज़ कर सकते हैं, और इसे बनाना भी बहुत आसान है। इसे बनाने से पहले आप मेरा YouTube चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा, इस वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर भी कीजिएगा। तो चलिए वीडियो बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले एक बर्तन में 2 कप पानी डालेंगे। इसके बाद गैस ऑन करेंगे। पानी थोड़ा गर्म हो जाने पर 8-10 काली मिर्च हल्का क्रश करके वो डाल देंगे। काली मिर्च एंटीबैक्टीरियल होती है, खांसी और गले में फ़ायदा करती है। अब 4 लौंग हल्का क्रश करके वो डालेंगे। लौंग भी खांसी और गले में दर्द को आराम दिलाती है, कफ को भी निकालती है। इसके बाद 1 इंच अदरक का पीस कुचलकर वो डालेंगे। अब हम कच्ची हल्दी कुचलकर उसे डालेंगे। ये सर्दी में ही मिलती है, ये कफ और खांसी में बहुत फ़ायदा करती है और बॉडी की इम्यूनिटी को बढ़ाती है। अब 8-10 तुलसी के पत्ते डालेंगे। ये सर्दी खांसी और कफ से आराम दिलाती है। अब 1 चम्मच अजवाइन डालेंगे। ये भी खांसी जुकाम में काफ़ी रिलीफ दिलाती है। इसके बाद गुड़ डालेंगे, ये भी बहुत इफेक्टिव होता है। अब आधा चम्मच काला नमक दरदरा पिसा हुआ डालेंगे। ये गले की खराश को सही करता है। इसके बाद 2 छोटी इलायची कुचलकर डालेंगे। ये बंद नाक के लिए बहुत इफेक्टिव होता है। अब इस काढ़े को चलाएंगे और इसे उबलने देंगे। धीमी आंच पर ही इसे उबालना है। हमने 2 कप पानी डाला है, तो 1 कप पानी हो जाने तक उबालेंगे। लगभग 8-10 मिनट तक इसे पकने देंगे और बीच बीच में चलाते भी रहेंगे। अब देखिए काढ़ा हमारा बनकर तैयार हो गया है और ये 1 कप के करीब रह गया है। तो अब हम गैस बंद कर देते हैं और इस काढ़े को छान लेते हैं। अब हम बताते हैं कि आपको ये काढ़ा लेना कैसे है। इस काढ़े को यदि आप बच्चों को दे रहे हैं तो 1-1 चम्मच 2 बार दीजिएगा, और बड़ों को देना है तो 2-2 चम्मच दिन में 3 बार दीजिएगा। इस काढ़े का कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है और 2-3 दिन तक हम इसको यूज़ कर सकते हैं, वो भी बिना फ्रिज के। तो दोस्तों, मेरी इस वीडियो को देखने के लिए थैंक्स।